हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट रिलीकास्ट FXA टैबलेट। आज हम बात करेंगे रिलीकास्ट FXA टैबलेट के बारे में, जिसमें हम जानेंगे सबसे पहले इस टैबलेट के यूजेस के बारे में कि इस टैबलेट का हम कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और इसको कैसे यूज़ किया जा सकता है। और उसके बाद में जानेंगे इस टैबलेट की डोज़ के बारे में कि इसकी डोज़ हम एक पेशेंट को कितनी दे सकते हैं। और उसके बाद भी हम जानेंगे इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि आफ्टर यूजिंग इस टैबलेट का हमारी बॉडी पर क्या साइड इफ़ेक्ट रहता है, यानी इसके क्या नुकसान पहुंचा सकती है हमारी बॉडी को इस टैबलेट को लेने के बाद में। और मोस्ट इम्पोर्टेंट हम जानेंगे इस टैबलेट के वर्क के बारे में कि मेनली इस टैबलेट का वर्क क्या रहता है और ये टैबलेट किस तरह से हमारी बॉडी पर वर्क करती है। इन सभी टॉपिक को वन बाई वन आगे हम कवर करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को बिना किसी देरी के। जैसे कि मैंने दोस्तों आपको बताया था कि सबसे पहले हम बात करेंगे इस टैबलेट के वर्क के बारे में कि ये टैबलेट किस तरह से वर्क करती है और इसका क्या हमारी बॉडी पर वर्क रहने वाला होता है। रिलीकास्ट FXA जो होती है ये 3 मेडिसिन के कॉम्बिनेशन में आती है, जिसमें इसके अंदर जो टैबलेट होती हैं मोन्टोलोकास्ट होती है, फेक्सोफेनेडिन होती है और तीसरी जो मेडिसिन होती है इसके अंदर एसिब्रोफाइलिन होती है। तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं हम मोन्टोलोकास्ट टैबलेट की कि मोन्टोलोकास्ट क्या किस तरह से वर्क करती है। तो बेसिकली मोन्टोलोकास्ट एक लिकोटेरिन एंटागोनिस्ट है। ये वर्क करती है हमारी बाय द ब्लॉकिंग द एक्शन ऑफ लिकोटेरिन केमिकल मैसेजर, जो रिड्यूस करते हैं हमारी इन्फ्लामेशन को, एयरवेज, नोज एंड इम्प्रूव द एलर्जिक सिम्टम्स। और अब बात करते हैं हम इसमें फिक्सोफेनेडिन की कि फिक्सोफेनेडिन का क्या इसमें रोल रहता है। फिक्सोफेनेडिन एक बेसिकली एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो कि रिलीफ देती है हमारी रनी नोज, यानी अगर किसी की नाक बहती हो, आंखों से पानी आता हो या उसको ज़्यादा जुकाम खांसी मतलब जुकाम छींकें आती हो, तो उस कंडीशन में भी अच्छा वर्क करती है, जिसको हम कहते हैं रनी नोज, वाटरी आइज और स्नेजी। एसिब्रोफाइलिन, अब हम बात करते हैं तीसरी टैबलेट के बारे में जो कि रिलीकास्ट FXA टैबलेट के अंदर होती है। एसिब्रोफाइलिन एक म्यूकोलाइटिक है जो कि बलगम को पतला करके ढीला कर देता है, जिससे हमें खांसी में रिलीफ होता है और हमारा बलगम सब बाहर आ जाता है। तो ये हमने आपको बताया था रिलीकास्ट FXA टैबलेट के वर्क के बारे में। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे इस टैबलेट के यूजेस के बारे में कि इस टैबलेट का क्या यूजेस रहता है और ये किस तरह से हमारी बॉडी पर यूज़ कर सकते हैं, या हम किस पेशेंट को किस कंडीशन में किस तरह की बीमारी में हम इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो वी कैन यूज़ इन द ट्रीटमेंट ऑफ अस्थमा। हम इस टैबलेट को अस्थमा में भी यूज़ कर सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पेशेंट को जुकाम खांसी हो जाती है तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट को यूज़ किया जा सकता है, जिसमें कि एलर्जिक रिएक्शन में या कफ में भी यूज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे लास्ट में इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि आफ्टर यूजिंग इस टैबलेट का हमारी बॉडी पर क्या साइड इफ़ेक्ट रहने वाला है, यानी किस तरह से हमारी बॉडी को क्या क्या नुकसान पहुंचा सकती है। तो सबसे पहला जो इसमें देखा है कि नोजिया होने लगती है पेशेंट को, यानी जी मचलाने लगता है, वॉमिटिंग होने लगती है, यानी उल्टियाँ कर देते हैं कुछ पेशेंट इस टैबलेट को खाने के बाद में, और साथ ही साथ पेशेंट की कॉन्स्टिपेशन और डायरिया होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। नेज़ल इन्फ्लामेशन हो जाती है और इसोफेगल जो हमारी इसोफेगल होती है उसके अंदर ब्लीडिंग होने लगती है, हार्ट बर्निंग होने लगती है और एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होने लगता है। हार्ट बर्निंग मीन्स होती है कि जो हमारे सीने पे जलन होने लगती है और हमारे स्टमक में जो है कि डिस्कम्फर्ट हमें फील होने लगता है। ये हमने आपको बताया है इसके साइड इफ़ेक्ट ऑफ रिलीकास्ट FX टैबलेट के बारे में कि ये किस तरह से वर्क करती है और हम इसको कहाँ पर यूज कर सकते हैं, और आफ्टर यूजिंग इस टैबलेट के हमारी बॉडी पर क्या साइड इफ़ेक्ट रहने वाले होते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग अस।